हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरिफ। आप देख रहे हो आरिफ रजा व्लॉग। इस वीडियो में देख सकते हो हम लोग ने टेबल टॉप बेसिन लगाया है। इसके लिए हम लोग ने पहले 1.25 इंच का ग्राइंडर से कोर कटिंग पानी से होल किया हम लोग ने, और सामने पिलर को भी हम लोग ने फिक्स कर दिया। यहाँ पे हम लोग क्लियर सिलिकॉन का यूज़ कर रहे हैं। बेसिन का हम लोग ने अच्छे से मेजरमेंट लिया और उसको सिलिकॉन लगा के रख दिया। आप लोग देख सकते हो हम लोग ने ऐसा वीडियो स्किप किया क्योंकि बहुत टाइम जाता, अच्छे से सिलिकॉन लगाना रहता है। और इसको पूरा टाइप करके हम आपको फाइनल सेटअप दिखा रहे हैं। बाकी ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर देना। चलिए मिलते हैं।